ये हैं सुरेश जी और ये हैं मुकेश जी। दोनों ही ज्वेलरी शॉप के ओनर हैं। सुरेश जी टेंशन में रहते हैं क्योंकि उन्हें हर वक्त चोरी का डर सताता है, लेकिन मुकेश जी बेफिक्र हैं क्योंकि उन्होंने लगाया है सिक्योरेक्स अलार्म सिस्टम, जो चोरी से पहले ही अलर्ट कॉल भेजता है। तो आप भी सुरेश जी नहीं, मुकेश जी बनिए। आज ही लगवाइए सिक्योरेक्स और हो जाइए टेंशन फ्री।